सब्सक्राइब करें मेरे चैनल कुक विद निशा को और मेरी रेसिपी सबसे पहले देखने के लिए बेल बटन पर क्लिक करें। हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल कुक विद निशा में आपका स्वागत है और आज की मेरी रेसिपी है इडली के ढोकले। फ्रेंड्स, इस रेसिपी की खास बात यह है कि आप इस एक रेसिपी में इडली और ढोकले दोनों का मजा ले सकते हैं। और हाँ, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो मेरी इस रेसिपी को लाइक जरूर करें। और ये मिनटों में बनने वाला मॉर्निंग और इवनिंग के लिए बहुत ही लाइट स्नैक्स है। और इसे बनाने के लिए हमें चाहिए 1 कटोरी सूजी, 2 बड़े चम्मच बेसन, 1 कटोरी दही, 1 छोटी चम्मच अदरक का पेस्ट, 1 बड़ा चम्मच या स्वाद अनुसार नमक, 1/4 छोटी चम्मच हल्दी, 1 बड़ी चम्मच राई के दाने, 1 बड़ी चम्मच नींबू का रस, 1 इनो सॉल्ट का पाउच, 4 बड़ी हरी मिर्च, 15 से 20 करी पत्ते, 1 छोटी चम्मच चीनी और 6 बड़े चम्मच तेल। इडली के ढोकले बनाने के लिए सबसे पहले हम इसका मिक्सचर तैयार करेंगे, जिसके लिए हम एक मिक्सिंग बाउल में सूजी, 2 बड़ी चम्मच बेसन, 1 कटोरी दही, 1/4 छोटी चम्मच हल्दी, 1 बड़ा चम्मच या स्वाद अनुसार नमक और 1 छोटी चम्मच अदरक का पेस्ट डाल दें। यहाँ पे मैंने अदरक को कद्दूकस करके डाला है। और अब इन सब चीज़ों को मिला लें। इन ढोकले बनाने के लिए इस बात का ध्यान रखें कि इसमें सूजी और दही का रेशियो एकदम सही हो। तो यहाँ पर मैंने 3 कटोरी सूजी ली है और उसी कटोरी से मैंने 1 कटोरी दही लिया है। सारे इंग्रेडिएंट्स को सूखे अच्छे से मिलाने के बाद अब हम इसका घोल तैयार करेंगे, जिसके लिए आप इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसे मिलाएं और इसको एकदम अच्छे से मिला लें ताकि इसमें कोई भी लम्प्स या गुठलियाँ ना फॉर्म्ड हो। और अच्छे से मिलाने के बाद इस घोल को ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा गाढ़ा रखें और यहाँ पे दिखाई गई कंसिस्टेंसी के हिसाब से ही आप घोल को तैयार करें। और अच्छे से मिलाने के बाद अब हम इस पेस्ट को ढककर 10 मिनट के लिए सेट होने के लिए रख देंगे। लगभग 10 मिनट बाद आप देखेंगे कि सूजी अच्छे से फूल गई है। तो अब हम इसमें 1 बड़ा चम्मच नींबू का रस डालकर उसे भी अच्छे से मिला लेंगे। क्योंकि ये ढोकले हम इडली स्टैंड में बना रहे हैं, तो अब हम इडली स्टैंड लेकर उसमें पानी डालकर उसे उबलने रख देंगे। और जब तक पानी उबल रहा है, यहाँ पर मैंने इडली के सांचों पे हल्का सा तेल डालकर इन्हें ग्रीस कर लिया है, जिससे कि ढोकले हमारे चिपके ना। और अब इस तैयार किए गए बैटर में इनो का पाउच डालकर उसे 4 से 5 बारी मिला लें। इसे हमें ज़्यादा नहीं मिलाना है, बस थोड़ा सा मिलाना है। और आप देखेंगे कि जब हम इसे मिला रहे हैं तो इसमें हल्की सी एयर फॉर्म्ड हो रही है। और बिना देर किए गए अब हम इस बैटर को इन सांचों में डाल देंगे। सांचों में इस बैटर को भरते समय ध्यान रखें कि हमें इन्हें पूरा नहीं भरना है, हमें इन्हें लगभग 3/4 भरना है। क्योंकि अगर आप इसे पूरा भरेंगे तो ये फूल के ऊपर आते हैं और ये बाहर निकल जाएंगे। और सभी सांचों को भरने के बाद इसमें वीडियो में दिखाए गए अनुसार 1-2 बारी टैप कर लें। और यहाँ पे हमारा पानी भी हल्का सा गर्म हो गया है, तो अब हम इन सांचों को इसके अंदर रख देंगे। और स्टैंड के अंदर सांचों को रखते समय इस बात का ध्यान दें कि ये जो हमारे छेद दिख रहे हैं, इसके ऊपर जब आप दूसरा सांचा रखें तो छेद के ऊपर बैटर भरा हुआ सांचा आए, जिससे कि भाप हमारी डायरेक्ट ढोकलों के ऊपर लगे। और इन सांचों को अच्छे से प्लेस करने के बाद इसका ढक्कन अच्छे से लगा दें और गैस का फ्लेम मीडियम से हाई के बीच में रखें। इन ढोकलों को हमें भाप में पकाना है, तो आप ध्यान दें कि कुकर में से भाप बिल्कुल भी बाहर ना निकले। और मीडियम हाई फ्लेम में लगभग 7 से 8 मिनट बाद आप इसको ढक्कन खोल के देख लें कि ढोकले हमारे तैयार हैं या नहीं। तो इसको चेक करने का बड़ा ही आसान तरीका है, आप किसी भी चक्कू या टूथपिक की मदद से इसके अंदर डालकर देखें। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि टूथपिक में ढोकले नहीं चिपक रहे, इसका मतलब ढोकले तैयार हैं। और अगर आपके ढोकले फिर भी चिपक रहे हो तो आप इसे 1 से 2 मिनट के लिए और रख दें। और अब आप इन ढोकलों को ठंडा होने के लिए रख दें और हल्का सा ठंडा होने के बाद किसी भी चाकू या चम्मच में हल्का सा तेल लगाकर इन ढोकलों को वीडियो में दिखाए गए अनुसार निकाल दें। और यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारे ढोकले कितने ही स्पंजी बने हैं।
तो यहाँ पर मैंने सभी ढोकलों को सांचे में से निकाल दिया है और आप देखेंगे कि सभी ढोकले कैसे इडली की तरह दिख रहे हैं। तो अब हम इन ढोकलों के लिए तड़का तैयार करेंगे। यहाँ पर मैं आपको 2 तरीके से तड़का लगाना बताऊंगी। तो पहले तड़के के लिए एक कढ़ाई को गरम कर लें और अब उसमें 1 बड़ा चम्मच तेल डाल दें और तेल के गरम होते ही इसमें 1 छोटी चम्मच राई के दाने डाल दें और जैसे ही राई के दाने चटकने लगे आप इसमें 8 से 10 करी पत्ता डाल दें और अब इसमें 1 से 2 हरी मिर्च को बीच से चीरा लगा के डाल दें और इसको एक बारी चला लें और अब इसमें बड़ी सावधानी से 1 गिलास पानी डाल दें और पानी में उबाल आते ही इसमें 1 चम्मच चीनी डाल दें और चीनी को भी इसमें अच्छे से मिला लें और अब इसमें नींबू डालकर इसे मिला लें और गैस का फ्लेम बंद कर दें और अब इस तैयार किए गए तड़के को इडली ढोकले के ऊपर डाल दें जिससे कि ये इसके अंदर अच्छे से बैठ जाए और ये बहुत ही सॉफ्ट और स्पंजी बन जाए। तो यहाँ तैयार है हमारे इडली ढोकले और अब मैं आपको बताऊंगी तड़का लगाने का दूसरा तरीका। इसके लिए आप इडली ढोकलों को लेकर चाकू की मदद से 4 हिस्सों में काट लें और काटने के बाद अब हम एक कढ़ाई लेंगे, उसमें 1 बड़ी चम्मच तेल डालकर उसे गर्म होने दें और तेल के गर्म होते ही इसमें 1 चम्मच राई के दाने डालकर उसे चटकने दें और जैसे ही राई के दाने चटकने लगे इसमें करी पत्ता और कटी हुई हरी मिर्च डालकर हल्का सा फ्राई कर लें और इन सब के फ्राई होते ही अब हम इसमें कटे हुए ढोकले डाल देंगे और इन्हें भी इसके साथ फ्राई कर लेंगे। हमें इन्हें ज़्यादा देर तक फ्राई नहीं करना है, हल्का सा फ्राई करके आप गैस का फ्लेम बंद कर दें और यहाँ पर तैयार है हमारे दूसरे तड़के से तैयार किए गए ढोकले। तो लीजिए तैयार है हमारे इडली के ढोकले। आप इन्हें किसी भी हरी चटनी या टमाटर की चटनी के साथ खा सकते हैं। और फ्रेंड्स, इन दोनों तड़कों में आपको जो भी तड़का अच्छा लगे तो आप मुझे कमेंट्स करके जरूर बताएं। तब तक मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट रेसिपी में। घर का खाएं, हेल्दी रहें। बाय बाय। मेरी दूसरी बनाई गई रेसिपीज को देखने के लिए स्क्रीन में दिए गए लिंक्स को क्लिक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करें। थैंक यू।